अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं बाबर नज़ीर और आप देख रहे हैं अहमद मोबाइल टेक। आज दोस्तों हमारे पास इन्फिनिक्स का मॉडल आया है हॉट 8। तो इसका जो है वो पैनल डैमेज है, तो इसका हम पैनल रिप्लेस करेंगे। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं।
मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें। शुक्रिया।